डोंट जज मी फॉर दिस सेटअप। ये मेरा एक छोटा सा सेटअप है, यहीं पे मेरा सारा काम होता। तो हम यहाँ पे करने वाले एक क्विक टेस्ट ऑफ साउंड, हाउ एक्चुअली इट्स फील्स टू द ईयर्स, आप कानों को कैसा लगता। तो एक हम चलो, थोड़ा सा टाइम लगता है चीज़ों को समझने में। वॉल्यूम इज 15। सो गाइस हियर्स द फैक्ट, ठीक है, अगर आप इसको लगवाते हो तो यकीन मानिए आपके पड़ोसी, आपके मोहल्ले वाले परेशान रहने वाले हैं।